अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे उम्मीद करता हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर, आज की इस वीडियो में हमने आप लोगों के लिए रशियन एसकेएस विदाउट क्रोम बैरल राइफ़ल लाया है, जिसके अंदर चमक नहीं है इसके बैरल के अंदर। तो अभी इसकी सारी फ़ीचर, इसकी तमाम ही मालूमात आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ। जैसा कि इसकी हिस्ट्री से स्टार्ट लेकर इसकी मास, इसकी वज़न कितना है, इसकी बैरल लेंथ, इसकी कार्ट्रिज, इसकी रेट ऑफ फायर, इसकी इफ़ेक्टिव फायर रेंज, इसकी मैक्सिमम फायरिंग रेंज, इस सब पर बात करेंगे। लेकिन मज़ीद वीडियो स्टार्ट करने से पहले टीनेज और ना समझ लोग इन चीज़ों का शौक़ ना रखें और हवाई फायर से इज्तनाब करें। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हम इसकी हिस्ट्री से स्टार्ट लेते हैं। जबकि ये रशियन की एक डिज़ाइनर थी जिसका नाम था सर्गी गेवरिलोविच सिमानोव। ये इसी सर्गी गेवरिलोविच रशियन की सोवियत यूनियन की एक डिज़ाइनर थी जिसने इसके इस राइफ़ल को फ़र्स्ट टाइम प्रोड्यूस किया। और उसके बाद बहुत सारे ममालिक ने इसकी क्लोन कॉपी भी बनाई। और फ्रेंड्स, सबसे पहले तो ये ट्यूला कंपनी ने इसको प्रोड्यूस किया। मतलब ट्यूला कंपनी में, ये सोवियत यूनियन में ट्यूला कंपनी बहुत ही मशहूर कंपनी है, उसी ने इसको बना दिया। इसकी डिज़ाइनिंग ट्यूला कंपनी ने 1949 से लेकर 1958 तक इसकी प्रोडक्शन की, इसको प्रोड्यूस किया ट्यूला कंपनी ने। और उसके बाद इज़मॉश कंपनी ने भी इसको प्रोड्यूस किया। जबकि इज़मॉश कंपनी ने 1953 से लेकर 1954 तक, जबकि बहुत ही कम, मतलब ज़्यादातर इसके जो है ये ट्यूला कंपनी के आते हैं, क्योंकि इज़मॉश कंपनी ने सिर्फ 1 साल इसको डिज़ाइन किया तो उसके बाद इसको बंद किया। बाकी ट्यूला कंपनी जितने भी ये इसके इस राइफ़ल इधर आते तो इसमें ट्यूला कंपनी के होता है। तो अभी इसकी स्पेसिफिकेशन से स्टार्ट लेते हैं। जबकि इसकी इफ़ेक्टिव फायरिंग रेंज, अभी इसकी इफ़ेक्टिव फायरिंग रेंज पे आते हैं। जबकि इसकी इफ़ेक्टिव फायरिंग रेंज जो है ये 400 मीटर तक है। और जब इसको यार्ड में कन्वर्ट करें तो फिर ये 440, मतलब ये यार्ड जो है ये मीटर से कम होता है, तो फिर ये 440 यार्ड है इसकी इफ़ेक्टिव फायरिंग रेंज। और अभी इसकी मज़ल वेलोसिटी की स्पीड, तो इसकी मज़ल वेलोसिटी की स्पीड जो है ये जब इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करें तो फिर ये 735 मीटर पर सेकंड इसकी मज़ल वेलोसिटी की स्पीड है। जब इसको फुट पर सेकंड में कन्वर्ट करें तो फिर ये 2411 फुट पर सेकंड इसकी मज़ल वेलोसिटी की स्पीड है। और अभी इसकी रेट ऑफ फायर, मतलब 1 मिनट में ये कितने फायर, मतलब कितने राउंड फायर कर सकता है। तो इसकी रेट ऑफ फायर जो है ये सेमी ऑटोमेटिक, क्योंकि इसमें फुल ऑटो तो नहीं होता है, तो ये सेमी ऑटोमेटिक राइफ़ल है। तो इसमें फिर जब सेमी ऑटो करता है तो 1 मिनट में 35 से लेकर 40 राउंड तक 1 मिनट में सेमी ऑटो पे फायर कर सकता है। तो फ्रेंड्स, अभी इसकी ये लॉक देखें, ये इसकी लॉक है, इसी ट्रिगर के साथ इसकी लॉक है। ये फिर लॉक होता है जब इसी तरह इसको करे। तो इसकी ये हट भी इसी तरह आप देख सकते हैं। और ये इसकी बट स्टॉक है, आप देख सकते हैं कि काफ़ी खूबसूरत राइफ़ल है और सेमी ऑटोमेटिक राइफ़ल। तो अभी इसकी मास पे आते हैं, मतलब इसकी वज़न। तो इसकी वज़न जो है ये 3.85 kg इसकी वज़न है। जबकि इसकी टोटल लेंथ ये 40 इंच है। और इसकी बैरल की लेंथ जो है ये 20 इंच है इसकी बैरल की लेंथ। और कार्ट्रिज, तो ये एम्यूनेशन तो सारी की सारी AK-47 और हर जगह पे मिलती है ये कार्ट्रिज। जबकि 7.62/39 कार्ट्रिज आती है। तो इसी वजह से ये स्पोर्ट शूटिंग में या हंटिंग फील्ड में बहुत ज़्यादातर लोग इसको पसंद करते हैं। और इसकी कार्ट्रिज या एम्यूनेशन जो है ये भी हर जगह पे मिलती है, इसलिए इसको ज़्यादातर लोग पसंद करते हैं। बाकी ये आप देख सकते हैं कि काफ़ी खूबसूरत राइफ़ल है। इसकी बैरल भी आप देख सकते हैं। तो ये विदाउट क्रोम बैरल राइफ़ल है, इसकी अंदर, इसकी बैरल के अंदर क्रोम नहीं है। तो अभी इसकी ये फीडिंग पे आते हैं, मतलब ये इसको क्या खिलाना है, मतलब कितने कारतूस इसमें आते हैं। तो इसके अंदर 10 राउंड कारतूस आते हैं। इसमें ऐसे भी है कि उसमें ज़्यादा कारतूस आते हैं, लेकिन इसमें अभी जो आप देख सकते हैं इसमें 10 राउंड आते हैं। ये फिक्स मैगज़ीन के साथ 10 राउंड इसमें आते हैं। बाकी इस जगह पर ये डॉट डॉट भी होता है। ये इसकी पीछे ये मैगज़ीन पे भी नंबरिंग वगैरह इस जगह पर दी गई है। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट ये मिलिट्री के लिए ये इसके इस राइफ़ल दी गई सोवियत यूनियन में। तो उसके बाद जब सिविलियन के लिए 1988 में आफ्टर मिलिट्री, मतलब मिलिट्री के बाद सिविलियन को
इस राइफ़ल से मतलब इस राइफ़ल उसको दी। तो फिर ये बहुत सारे ममालिक ने मतलब बहुत सारे यूरोप में नॉर्थ अमेरिका में बहुत सारे लोगों ने इसको बहुत सारे सिविलियन ने इसको ख़रीद लिया और इस्तेमाल करते थे। तो बहुत ही अच्छा राइफ़ल है। बाकी इससे पहले जो राइफ़ल थी वर्ल्ड वार 2 में बहुत ज़्यादा यूज़ हुए थे। तो फिर सिमानोफ ने इसी को उसके बाद डिज़ाइन किया, लेकिन उससे पहले जो राइफ़ल थी वर्ल्ड वार 2 में जो ज़्यादा यूज़ हुए थे वो AVS 36 था और उसके बाद SVT 38 था और उस लास्ट में SVT 40 था। तो उसके बाद इसके इस राइफ़ल जबकि सिमानोफ ने सोवियत यूनियन में जो रहता था सिमानोफ, ये उसी ने 1945 में इसी को बना दिया, जबकि काफ़ी अच्छा और ख़ूबसूरत राइफ़ल है स्पोर्ट शूटिंग के लिए। तो फ्रेंड्स, अगर इसकी प्राइस की बात की जाए तो आजकल की मार्केट में ये विदाउट क्रोम बैरल राइफ़ल रशियन स्केस की प्राइस जो है ये बाकी जो इसके अंदर उसके अंदर क्रोम होता है और क्रोम बैरल राइफ़ल से इसकी प्राइस जो है ये कम होता है। तो इसकी प्राइस जो है ये सिंगल स्क्रू वाली राइफ़ल है। तो इसकी प्राइस जो है आजकल की मार्केट में 50 से लेकर 50, 55, 60 तक की इसकी दरमियान में इसकी प्राइस है। तो आजकल की मार्केट में अभी अवेलेबल है। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है कि आप लोग को ये वीडियो पसंद आई होगी। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। मिलते हैं एक नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।